हेलो एवरीवन। बच्चा रात में दांत किटकिटाता है, ये इतना कॉमन प्रॉब्लम है। पेरेंट्स मुझे हर रोज़ आकर बताते हैं। तो आज हम बात करेंगे बच्चे रात में दांत क्यों किटकिटाते हैं। इसको भी हम ब्रक्सिज्म बोलते हैं या स्लीप ब्रक्सिज्म बोलते हैं। इसका रीज़न है कि बच्चों की टीथिंग हो रही होती है, इस वजह से वो दांत किटकिटाते हैं, या फिर उनके जो टीथ का जो अलाइनमेंट होता है वो प्रॉपर नहीं होता, इस वजह से इस तरीके की ग्राइंडिंग रात के टाइम पे होती है। यूजुअली 6 से 7 साल तक का बच्चा जो है इससे अपने आप बाहर आ जाता है, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। और यूजुअली जो टीनेजर्स हैं, अगर उनमें इस टाइप का ब्रक्सिज्म या दांत किटकिटाना हो रहा है तो उसका रीजन होता है स्ट्रेस। किसी भी टाइप का एंजाइटी या स्ट्रेस टीनेजर में इस तरीके की टीथ ग्राइंडिंग करा सकता है। अब हमें परेशान कब होना है? जब बच्चे के जो टीथ का सरफेस है वो खराब हो रहा हो, वो इरोड हो रहा हो। दूसरा, बच्चे को सुबह के टाइम पे ये जो टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट है इसमें पेन हो रहा हो, बच्चे को कोई हेडेक रह रहा हो मॉर्निंग के टाइम पे, या कान में दर्द हो रहा हो, बच्चे को टूथ की सेंसिटिविटी हो। अगर इनमें से कुछ भी है तो आपको इस ब्रक्सिज्म को सीरियसली लेना और अपने डेंटिस्ट को दिखाना है। तो डेंटिस्ट क्या करेंगे, इसमें एक माउथ गार्ड लगा देंगे, जैसे टीथ के ऊपर एक कवरिंग, नीचे वाले जो जॉज हैं उसमें और ऊपर वाले जॉ में, ताकि वो आपस में ग्राइंड ना कर पाए और टीथ ना खराब हो। टीनेजर्स के केस में हमें उनका स्ट्रेस जानना है, उनसे बात करनी है, और रात के टाइम पे उनको थोड़ा काम करना है, एक वार्म शावर दिलवाना है, उनको म्यूजिक सुनवाना है, उनको बोलना है कि आप स्टोरी बुक पढ़ो, और उनसे बातें करनी है, जिससे उनका स्ट्रेस कम होगा और ब्रक्सिज्म कम होगा। आज हमने बात करी ब्रक्सिज्म के बारे में। यूजुअली 6 से 7 साल की उम्र तक ये अपने आप चला जाता है, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। थैंक यू।